पूर्वांचल के अलग अलग जिलों के बाद अब यूपी सदन में कोडिन कफ सिरप का मामला गूंज रहा है। सत्ता पक्ष और विपक्ष इस मामले को लेकर एक दूसरे पर हमलावर है। वहीं सीएम योगी आदित्यनाथ ने समाजवादी पार्टी पर निशाना साधते हुए इस मामले में निष्पक्ष कार्रवाई का आश्वासन दिया है। सीएम योगी आदित्यनाथ के सख्त तेवर के बाद अब वाराणसी पुलिस एक्शन में नजर आ रही है। इस मामले में वांटेड शुभम जायसवाल पर 50,000 रुपए का इनाम घोषित किया गया है। साथ ही आरोपी के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी किया गया है।